अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल उस्मान अली कॉम। दोस्तों मेरे पास एक ये स्क्रीन आई है जिसका डिस्प्ले का इशू है। ये तो इसकी लाइटें ख़राब है, इसका ब्लास्टर ख़राब है। जैसे ही ऑन करते हैं तो इसका जो ना डिस्प्ले गायब हो जाता है अचानक से। तो मैंने इसको खोल लिया है। खोल के मैं वेरीफाई करता हूँ कि कंडेंसर वगैरह आया कोई फुला हुआ तो नहीं है। तो कोई भी कंडेंसर इसका ख़राब नहीं है। या तो इसकी बैकलाइट का इशू है या फिर इसका ब्लास्टर ही ख़राब है। हाँ दोस्तों, मैं इसको अच्छे से वेरीफाई करता हूँ, कोई टांका लूज़ तो नहीं है। नहीं जी, इसका टांका वगैरह लूज़ नहीं है। तो मसला सारा इसके अंदर आ रहा है कि ये इसका ब्लास्टर कार्ड जो पूरा सप्लाई है ये कमज़ोर हो गई है। लाइटें इसकी ओके हैं, कहीं से लूजिंग नहीं है। तो क्यों ना इसकी पूरी सप्लाई ही चेंज करके ऑन करके देखें। इसको जो ना एक दूसरे सप्लाई में लगा देता हूँ, मेरे पास एक पड़ी हुई है। ये सप्लाई इसके अंदर हम इंस्टॉल करेंगे। ये इंस्टॉल करने के बाद फिर हम देखते हैं कि इसकी लाइटों का मसला है, इसका ब्लास्टर ख़राब है। हाँ तो दोस्तों, ये मैं लगाने लगा हूँ। ये मैंने लगा दी है इसके अंदर। इसको लगाने के बाद अच्छे से देखिए, ये कोई भी लूजिंग ना छोड़े आपस में। और उसकी ग्रिप वगैरह सारे अच्छे से लगाएं आप। अच्छे से लगाने के बाद इसको मैं भी पावर दूंगा 220। आप पहले स्क्रीन का जैक अच्छे से लगा लूँ मैं। ये मैंने लगा दिया है, अब मैं इसको पावर देने लगा हूँ, जिससे मालूम पड़ जाएगा कि इसकी लाइटें ख़राब है या फिर ब्लास्टर ख़राब है। ये मैंने 220 दिया है, स्टैंड बाय से रिलीज़ किया है मैंने अभी। ये देखिए डिस्प्ले आ गया है। इसका मतलब है कि इसकी लाइटें ओके हैं। तो इसकी लाइटें ओके हैं, इसका ब्लास्टर ख़राब था सप्लाई वाला। दोस्तों मज़ीद वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।